Assalamualaikum everyone, this is Sayyid Hassan from Titanium Group Private Limited. Viewers, as you know, we deal in all commercial and residential properties, like in plots, in commercial showrooms, commercial shops, and every category from Islamabad to Peshawar. जैसे कि आप देखिए, इस वक्त मैं अपनी साइट के ऊपर हूँ, जो कि द व्यू पार्ट 1 है। द व्यू पार्ट 2 हम इंशाल्लाह जिसकी बहुत तेज़ी से बुकिंग हो रही है इस्लामाबाद के अंदर, उसकी भी हम आपको इंशाल्लाह जो नेक्स्ट है अपनी वीडियो में उसकी डिटेल भी बताएंगे। द व्यू पार्ट 1 इस वक्त मैं लाहौर बहरिया टाउन के अंदर मौजूद हूँ, जहाँ पे आप इसकी कंस्ट्रक्शन का स्टेटस दे सकते हैं। ऑलमोस्ट 1 साल पहले हमने इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की थी और विद इन हमने ऑलमोस्ट 1.5 ईयर 2 ईयर का जो कमिटमेंट की हुई थी क्लाइंट्स के साथ कि हम उसको डिलीवर करेंगे। उस डिलीवरी के मुताबिक आप इसकी कंस्ट्रक्शन देख सकते हैं कि हम इसमें जो कंस्ट्रक्शन की क्वालिटी है वो बेसिकली हम इसमें रेडीमेड्स यूज़ कर रहे हैं, जो कि एक कंस्ट्रक्शन की पायदारी के लेवल को बनाने के लिए एक मेन रोल अदा करता है। प्लस आप इसमें स्टील बार्स देख सकते हैं कि हमारे स्टील बार्स की जो क्वांटिटी है वो हमने अपने 6th फ्लोर के ऊपर भी सेम रखी हुई है, जिससे आप इसके जो सिक्योरिटी है, आप जो लाइफ थ्रेटनिंग सिक्योरिटी होती है, आप उसको भी अगर मद्देनज़र रखते हैं तो उसमें भी आपको काफ़ी सिक्योर फील होता है, क्योंकि इसमें हमने स्टील को बिल्कुल भी कम नहीं किया। स्टील के जो बार्स हैं, इसलिए वो डेफिनेटली कॉस्ट इफ़ेक्टिव होती है। फिर आप कुछ क्लाइंट्स का ये भी है कि ये आपका प्रोजेक्ट आप थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, उसका होने का मेन मकसद ही आपकी सिक्योरिटी होती है, क्योंकि हमने इसमें स्टील बार बहुत हैवी यूज़ किया हुआ है। स्टिल एंड तक हमारे स्टील बार की जो क्वांटिटी है वो बहुत ज़्यादा थिक जा रही है। प्लस हमारा जो कंक्रीट है वो हम उसमें रेडी मिक्स यूज़ करें, जिसमें आपकी कैलकुलेशन जो होती है सीमेंट की, बजरी की, प्लस आपकी रेत की, वो एक कैलकुलेटेड मशीन से होगी। प्लस उसमें एक स्पेशल केमिकल डलता है जो इसकी मजबूती को और पायदार करता है, जिसकी वजह से हमारा जो है वो कॉस्ट इफ़ेक्टिव हो जाता है। इसमें एक बुकिंग जो है ऑलमोस्ट 80% हमारी डन हो गई हुई है और ऑलमोस्ट कोई इसमें कुछ हमारे अपार्टमेंट्स जो हैं वो तेज़ी से उनकी बुकिंग्स हो रही हैं, क्योंकि ये फुली फर्निश्ड अपार्टमेंट्स हैं। इसमें अगर आप साइड पे इसमें दिखाएंगे आपको विंडो के ऊपर फुली फर्निश्ड हम इसको तैयार करके दे रहे हैं क्लाइंट्स को। मेन हमारे अगर आप रोड की बात की जाए तो इसमें अगर आप हमारे कैमरामैन आपको दिखाएं कि यहाँ पे इस वक्त जो कंस्ट्रक्शन तेज़ी से हो रही है रिंग रोड की, वो रिंग रोड यहाँ से गुजर रहा है, जिसकी वजह से इसकी जो हमने क्लाइंट से ऑलरेडी एक किया हुआ था पहले वादा कि हमारा ये प्रोजेक्ट रिंग रोड के नज़दीक है, प्लस हमारा ये प्रोजेक्ट नहर के नज़दीक है। ये हमारी जो आगे से मेन बुलेवार्ड है, आपको बाद में कैमरामैन दिखाएंगे, स्ट्रेट हमारी आगे टच कर रही है रिंग रोड को प्लस नहर को। और वो सामने जो कंस्ट्रक्शन हो रही है ये रिंग रोड बन रही है। एक बहुत अच्छी न्यूज़ उन क्लाइंट्स के लिए भी कि ये इसका जो काम है वो स्टार्ट हो गया है। यहाँ से रिंग रोड जो है वो डायरेक्ट कनेक्टेड होगी आपके, और ये बहुत ही एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है तमाम उन क्लाइंट्स के लिए जो एक ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं जहाँ पे आपको एक डबल साइडेड व्यू मिलता है। इसका बैक साइड भी आप देखें, अगर ये पार्क है और इसके फ्रंट साइड पे भी पार्क है, जो आपको वीडियोस के अंदर चल रहा होगा, नज़र आ रहा होगा। और ये बहुत एक ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है इस हवाले से कि बोथ साइड्स ये आपको व्यू मिलता है इसके अंदर, इसलिए इसका नाम द व्यू रखा गया है। फॉर एनी फर्दर क्यूरीज रिगार्डिंग इस बुकिंग और अनदर प्रोजेक्ट्स बुकिंग for any commercial plot, for any residential plot all over the Pakistan, you can dial my number given below on the screen. And for overseas clients, you can always contact me on different social medias like WhatsApp, IMO, etc. Thank you so much for watching my video. Thank you so much for your precious time. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में नए कंटेंट के साथ मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।